गाइस ये अपनी RX 100 इसको स्टार्ट करते हैं। ये स्टार्ट कर दी अपनी गाइस। इसकी साउंड चेक करो गाइस, चेक करो अब अपनी RX 100 की पूरी लुक। जिसको अपनी RX 100 की लुक अच्छी लगी वो कमेंट में बताओ। ये गाइस अपनी RX 100 1989 मॉडल है, वो भी जापान का वेरिएंट है।